ओम वंदे गौ मातरम। मित्रों, यह खाओ स्वस्थ रहो परफेक्ट डाइट प्लान से प्रभा आप सबका स्वागत करती है। आज हम बात करने जा रहे हैं सर्दी के मौसम में कफ के विषय में, क्योंकि ये समस्या आजकल सबको हो रही है और थोड़ा समय और बीतेगा। बसंत ऋतु में ये समस्या चरम पे होती है। जब मौसम बदलता है तब ये समस्या बहुत ज़्यादा होती है। तो अभी जो है आप स्टेबल हैं, उस कंडीशन में हैं, पर हाँ, जिसको समस्या सता रही है आज हम उसके लिए पूरा समाधान बताएंगे। मित्रों, आज हम जो आपको बताएंगे, आप जो दवाइयाँ खाते हैं, एलोपैथ की दवाइयाँ खाते हैं, आयुर्वेद की भी कुछ चीज़ें खाते हैं, उसके साइड इफेक्ट एक बार आपको क्या हो जाते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। साथ ही इस रोग के लक्षण क्या है, इसके परिणाम स्वरूप कौन कौन से रोग हो जाते हैं, इसके कारण क्या है, इसका समाधान हम कैसे करें, क्या खाएं क्या ना खाएं, होम रेमेडीज क्या है इसके लिए, और एक्यूप्रेशर, प्राणायाम, व्यायाम, आसन कौन कौन से अभ्यास इसमें कर रहे हैं, हम आपको पूरी जानकारी विस्तार से देंगे ताकि आप 100% पूरा समाधान अपनी समस्या से कर सकें। और मित्रों, इस समस्या के साथ हम आपको जो कफ से होने वाले रोग है ना, जैसे साइनस है, माइग्रेन भी किसी किसी को हो जाता है, और अस्थमा, ये सब हम आपको जितनी भी कफ की समस्या, ब्रोंकाइटिस, जो ये सारी समस्याएं, हम सबका समाधान एक साथ में बता रहे। जो आप ये करेंगे ना तो आपको इन सभी समस्याओं से समाधान आपको मिल जाएगा, और इसके कारण जो होते हैं, जो कफ से जो रोग होते हैं, वो सब आपको साथ में समाधान मिल जाएंगे। इसलिए मित्रों, वीडियो लंबा जाएगा, वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि इससे पहले आप बहुत सारे छोटे छोटे वीडियो देख के बहुत कुछ ट्राई कर चुके हैं, आपको समाधान नहीं मिला है, तब आप ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो कृपा करके वीडियो पूरा देखिएगा, निर्देशों को ध्यान से सुनिएगा और पालन करिएगा। चलिए, अब आपको बताते हैं सबसे पहले इन दवाइयाँ जो आप खाते हैं उसके साइड इफेक्ट क्या क्या होते हैं। मित्रों, आप जैसा कि जानते हैं, कफ जो बनता है, कफ के जो एलिमेंट पंचतत्वों में जो माने जाते हैं वो पृथ्वी और जल माने जाते हैं। पृथ्वी भारी होती है और जल ठंडा होता है। तो मित्रों, ऐसी स्थिति में हमारे शरीर में ठंडक बढ़ती है। तो जो कफ को शांत करने के लिए जो दवाइयाँ दी जाती हैं वो हमेशा गर्म होती हैं। अभी जो गर्म दवाइयाँ खाते हैं, पर उसके साथ आप कुछ स्वास्थ्य नियम जो आपको डेली दिनचर्या आपकी होनी चाहिए उसका पालन नहीं करते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपके शरीर में गर्मी बढ़ जाती है। अब जो कफ की दवाइयाँ खाते हैं, जिन्होंने सालों दवाइयाँ खाई हैं, उनको अनुभव होगा कि आपको क्या क्या हो रहा है। कफ की दवाइयाँ खाने के बाद आपको क्या क्या होता है मैं आपको बता रही हूँ। जैसे पेट में गर्मी बढ़ना, किसी किसी के पेट में गर्मी बढ़ के रह जाती है, क्योंकि खाते पीते पेट में जाता, गर्मी बढ़ गई। किसी किसी के पूरे शरीर में गर्मी बढ़ जाती है, किसी को शीत पित्त, छपाकी, ये सब समस्याएं इसकी दवाइयाँ खाने के बाद हो जाती हैं। किसी के सर में गर्मी बढ़ जाती है। अब ऐसी स्थिति में क्या, त्वचा में रूखापन आ जाता है, सूखापन आ जाता है, और सर में भारीपन, चिड़चिड़ापन, जो दवाइयाँ खाते हैं, जो उसके कारण जो वीकनेस आती है, जो समस्या शरीर में और ज़्यादा बढ़ जाती हैं, वो जो हमें परेशान करती हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान कर देती हैं। तो कई बार समाधान लेने के चक्कर में हम साइड इफेक्ट ज़्यादा ले लेते हैं। मित्रों, हमारे पड़ोस में माता जी रहती थी, काफ़ी पुरानी बात मैं आपको बता रही हूँ। जब मेरा विवाह हुआ था करीब 20-22 साल पहले, मैंने उनका सुना था कि उनको जब अस्थमा का अटैक आता था तो उनको आइसक्रीम खानी पड़ती थी। ये बड़ा उल्टा लगा। मैंने कहा ये क्या, इसका मतलब क्या? बोले क्या करूँ पता नहीं, मेरा तो आइसक्रीम खाने से अस्थमा शांत होता है। यानी कि उनके शरीर में इतनी गर्मी बढ़ जाती है। वैसे आपको पता है कि आइसक्रीम खाने से अस्थमा बढ़ता है, कफ बढ़ता है, लेकिन उनका कफ उसी से शांत होता था। इसका मतलब है उनके शरीर में इतनी ड्राइनेस बढ़ गई थी, ऐसे करती थी, और उस समय नाक में घी तेल डालना किसी को पता ही नहीं होता आजकल, तो आइसक्रीम खा के वो अटैक उनका शांत हो जाता था। ये मैंने इसलिए बताया कि आप में से कि कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको ठंडक चीज़ें खाने के बाद ही शांत हो रहा है, क्योंकि मेरे पास ऐसे कॉल भी आते हैं कि भाई ये दवाइयाँ खा के गर्मी बढ़ गई है। अब गर्मी शांत करते हैं तो शरीर में कफ बढ़ता है, कफ शांत करते हैं तो शरीर में गर्मी बढ़ जाती है। तो दोनों कैसे मेंटेन करें, और ऐसी स्थिति में आपके पास कोई औषधीय विकल्प बचता ही नहीं है। ऐसी स्थिति में आपको स्वास्थ्य नियम के पालन के साथ प्राणायाम और व्यायाम ही बचता है, क्योंकि दोनों तरफ आप परेशान हो रहे हैं। तो हम पूरी जानकारी आपको देंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्या आपको करना चाहिए, क्योंकि आप अपनी कंडीशन पे जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको अब क्या करना हो, क्योंकि आपने सालों दवाइयाँ खा ली हैं, बहुत कुछ आपने कर लिया, पर आपको समाधान नहीं मिला है। तो चलिए, अब हम आपको बताते हैं कि ये जो रोग होता है, यानी कि कफ बढ़ता है, इसके परिणाम स्वरूप कुछ रोग क्या क्या हो जाते हैं। मित्रों, मोटापा बढ़ता है, आलस बढ़ता है, क्योंकि आलस जो है ना कफ का गुण है। पृथ्वी है और जल है, दोनों भारी हैं, तो शरीर भी भारी हो जाता है, तो आलस और मोटापा स्वाभाविक हो जाता है। उसके अलावा मित्रों, हाई कोलेस्ट्रॉल हो जाता है, जो कि बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, जो हमारे हृदय में समस्याएं खड़ी करता है। उसके बाद बार बार जुकाम होता है, मोटापा बढ़ता है, मुँह मीठा मीठा लगता है, एलर्जी हो जाती है, किसी किसी को टीबी हो जाता है, सांस में लेने में समस्या होती है, डायबिटीज़, उसके बाद सूजन, क्योंकि हमारे जो स्रोत हैं, यानी कि हमारे जो बॉडी के स्रोत होते हैं वो अवरोधित हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो पानी निकलना चाहिए, जो पसीना निकलना चाहिए, वो नहीं निकलता है, तो इससे सूजन आ जाती है, और फोड़े फुंसियाँ, जिसमें पीप निकलता है, ऐसे फोड़े फुंसियाँ हो जाते हैं। उसके बाद कंठमाला, यानी कि जगह जगह गांठें जैसी बन जाती हैं,
और साथ ही सांसों में बदबू आती, कृमि हो जाती है, आंखों में तकलीफ होती है और कभी कभी सूखी खांसी, त्वचा में सूखापन, ये भी समस्या हो जाती है। ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और ब्रोंकाइल हाँ एक समस्या ये भी होती है, वो भी हो जाती है। तो मित्रों ये बहुत सारे रोग हैं, कफ संबंधित जितने भी रोग हैं वो सब इसी कारण से होते हैं। तो आज हम आपको सारे समाधान साथ में बताएंगे, तो आप निर्देशों का पालन करेंगे, आपको समाधान मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं मित्रों। कफ बनता कहाँ, ये होता कैसे है? मित्रों कफ का स्थान जो माना जाता है ना, ये छाती से ऊपर का हिस्सा माना जाता है, ये कफ का स्थान माना जाता है। और जो कफ बनता है मित्रों, आप जैसा कि जानते हैं हमारे मस्तिष्क में भी कफ बनता है और हमारे फेफड़ों में भी कफ बनता है। पर ये जो कफ बनता है ना, डेली हमारा जो बॉडी है करीब 1 से 2 लीटर, डिपेंड करता है आपका बॉडी का वजन कितना है, आपकी आयु क्या, उस पर डिपेंड करता है। तो 1 से 2 लीटर कफ हमारा बॉडी रोज बनाता है। पर मित्रों ये कफ कौन सा कफ बनाता है? जो कफ पित्त वात, हम नाड़ी में परीक्षण करते हैं, जो कफ हमारी बॉडी के लिए आवश्यक है, जो हमारे शरीर को चलाता है, जो हमारे शरीर में लुब्रिकेंट, हमारी बॉडी में स्निग्धता यानी कि हमारी चमड़ी में स्निग्धता रखता है, वो कफ ये बनता है। लेकिन यदि कफ विकृत हो जाता है तो ये रोग बन जाता है। अभी विकृत कैसा होता है उसको भी मैं आपको बताऊंगी ताकि आपको स्पष्ट हो जाए। मित्रों हमारा जो बॉडी है ना, आप जैसा कि जानते हैं ऑक्सीजन के दम पर चलता है। हम नाक से सांस लेते हैं, हम जो खाते पीते हैं उसमें हमारे बॉडी को पोषक तत्व और ऑक्सीजन मिलते हैं, जिससे हमारा पूरा शरीर चलता है। अब मित्रों आपकी सांस जब नाक से नहीं चल पा रही है और आप पोषक तत्वों का सेवन नहीं करें, मतलब आप कुछ भी खा पी रहे हैं, तो ये जो स्थितियां बनती है ना, इससे हमारे बॉडी में ऑक्सीजन की मात्रा तो कम पड़ जाती है और साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो बढ़ती है वो बॉडी में यानी कि हमारे शरीर में, हमारे फेफड़ों में ठीक से ऑक्सीजन नहीं पहुंचने देता है, जिसके परिणाम स्वरूप जो कफ वो हमारा बॉडी में लुब्रिकेंट का काम कर रहा था वही सड़ने लग जाता, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन नहीं मिलता तो सड़ने लग जाता। अभी स्थितियां कैसे बनती है वो तो भी मैं आपको स्पष्ट कर दूं। जैसे आप पानी पीते हैं, आप पानी कम पी रहे हैं, तो आपकी किडनी में जो आपके ऑक्सीजन पहुंचना चाहिए कि पानी के माध्यम से, जो आप पोषक तत्व लेते हैं उसके माध्यम से साथ में पहुंचना चाहिए, वो आपको नहीं मिल रहा है, तो आपके ब्लड सर्कुलेशन में वो चीज़ नहीं आ रही है। और साथ ही आप जो सांस लेते हैं, आप जो हवा लेते हैं, सांस लेते हैं, आपकी सांस मुंह से चल रही है। जी हाँ, आप बोलेंगे हम तो नाक से सांस लेते हैं। खाली आप 50 सीढ़ियां चढ़ के जाइए, देख लीजिए, यदि आपको 50 सीढ़ियां चढ़ने में मुंह खोलना पड़ता है, आप बोलेंगे इसमें तो दम लगता है, तो मित्रों आप ये मान लीजिए कि आपकी सांस नाक से नहीं मुंह से चलती है। क्योंकि आप 50 सीढ़ियां जब चढ़ रहे हैं और मुंह खुल रहा है, इसका मतलब आप जरा सी आपको कुछ आगे पीछे होता है नहीं कि जरा सी आप गति बढ़ाते हैं तो आप हो जाते हैं, इसका मतलब है कि आपकी नाक से सांस नहीं चलती है। यदि आप नाक से सांस चलती है ऐसा मानते हैं तो आप कितनी भी सीढ़ियां चढ़ें, आप किसी भी गति से चढ़िए, क्योंकि हम जब गति तभी बढ़ाते हैं जब हम आराम से चढ़ पाते हैं। कि हम तेज गति करके नहीं चढ़ पा रहे हैं तो हमें नहीं चढ़ना चाहिए, तो गति उतनी रखिए ना जितने में आप आराम से चढ़ सकें। तो यदि आप वो कर पाते हैं तो आप समझ लीजिए कि आपकी मुंह से सांस नहीं चलती, पर ऐसा नहीं है तो आपकी मुंह से सांस चलती है, आपको समझना पड़ेगा। यदि आप ये बात मानेंगे तो आप हमारे आगे निर्देशों का पालन कर पाएंगे, तो आपको आसानी रहेगी। अच्छा, अब मैं आपको एक बात और बता दूं मित्रों, जो आपकी नाक से सांस नहीं चल रही है तो आपके नाक में कुछ छोटे छोटे बाल होते हैं और मुंह में कोई बाल वाल नहीं होते हैं। मुंह में तो सीधा जो गले में पहुंचता है और उसके बाद वो सीधा फेफड़ों में जाता है, क्योंकि हवा सीधी फेफड़ों में जाएगी। जो खाने पीने की जो आप लिक्विड ले रहे हो, नाक से ले, मुंह से लो, कान से ले, आंख से ले, कहीं से भी लें, वो पेट में ही जाएगा। ये हमारे ऊपर वाले ने बड़ा अच्छे से हमारे गले में इंतजाम कर रखा है। तो मित्रों जब नाक से सांस लेते हैं तो नाक के में जो कचरा है वो यहीं अटक जाता है, क्योंकि नाक में लुब्रिकेंट होता है, वो कचरे को यहीं अटका लेता है। और आपने देखा होगा कुछ भी ना हो, आप घर में भी रहो तो भी थोड़ा बहुत नाक में वो कचरा सूख जाता है, वो इसी कारण से होता है। अब वहीं हम जब मुंह से सांस लेते हैं तो मित्रों सारा कचरा गले में या फेफड़ों में सीधा जाता है और वो ऑक्सीजन जो होती है वो शुद्ध नहीं होती है। और मित्रों जो हमारे मस्तिष्क से जो कफ रिलीज होता है ना, आपने देखा होगा, आप अपने मुंह को चेक करो, कैसे पता चलेगा आपको। आपने मुंह में देखा है लार बनती है, ठीक है, लार उतनी चिकनी नहीं होती है। अब जीभ आपकी जितनी ऊपर ले जाए, मैं आपको करके दिखाऊंगी, जितनी जीभ आपकी पीछे जाए उतनी पीछे ले जाइए और वहां देखिए कितना एकदम खरा सा और एकदम अजीब सा चिकना चिकना, बहुत ज्यादा चिकना, इतना चिकना कि जो आपके पूरी बॉडी को लुब्रिकेंट देता है, इतना चिकना पदार्थ आपको वहां महसूस होगा। आप करके देखिए, आपको पता चल जाएगा। मित्रों वही जो चिकना पदार्थ है, जीभ लगी तो मुंह में महसूस हो गया, वही हमारे बॉडी का कफ होता है जो दिन भर रिलीज होता रहता है, जो हमेशा रिलीज होता रहता है। और ये जो कफ है ना मित्रों, ये यदि ऑक्सीजन के साथ जाते हैं कि नाक से जो सांस चलती है उसके साथ हमारे बॉडी में अंदर जाता, प्रवेश करता है, यानी कि वो पेट में जाता है, जहां भी जाता है तो पेट को हमारे स्मूथ रखता है, यानी हमारे पूरे बॉडी को स्मूथ बनाने का काम करता है। लेकिन जब वही दूषित हो जाने की मुंह से सांस चलती है और तब वो अंदर जाता है तो वही हमारे बॉडी को दूषण दे देता है, यानी कि हमारे बॉडी को
पोषित नहीं कर पाता। नाक से सांस चलेगी पोषण देता है और मुंह से सांस चलेगी तो दूषण देता है। तो मित्रों ये जो फर्क है ये बहुत बड़ा है और इसका यदि आप समझेंगे तो ही आप अपनी कफ की समस्या को दूर कर पाएंगे, क्योंकि आप बहुत सारे इलाज कर चुके हैं, आपको समाधान नहीं मिला है। इसलिए हमने आपको एक तरीका बताया कि आप इसको समझेंगे तो ही आप इसको कर पाएंगे। इसलिए हमने आपको कफ कैसे बनता है वो पूरा विस्तार से बताया, आप इसको समझेंगे तो काम आएगा। अब कफ जो होता है उसके कारण बता दूं, क्योंकि जी मैंने पीछे लिए वो बार बार ऐसे महसूस हो रहा है और ये गले में ये आराम से उतर जाएगा और उसको आपको थूकना नहीं पड़ेगा। आप जब ये करेंगे ना आप देखेंगे कफ हो रहा है पर आप उसको थूक ही नहीं सकते, वो लार के सारी नीचे जाएगा ही जाएगा, पेट में ही जाएगा। पर जब वो कफ विकृत होता है तो आप गले में आता है तो आप उसको थूकते हैं तो अच्छा खासा उसका रूप होता है, एक विकृत रूप होता है, एक मल के रूप में उसका रूप होता है। तो आप इसका अंतर समझ सकते हैं। अब इस कफ को बनने के कारण क्या क्या होता है, कारण जानना बहुत जरूरी है मित्रों। कारण में सबसे बड़ा जो कारण होता है ना मित्रों, वो मल मूत्र का वेग रोकना होता है। हमने आजकल देखा है, हमें पेशाब करने जाना है पर अरे इतना काम कर लो, अरे ऑफिस में काम बहुत ज्यादा, अरे ये है, अरे वो है, तो हम वेग रोक लेते हैं। वैसे मल का वेग भी होता है और ऐसे बहुत सारे वेग होते हैं, असाधारणीय 14 वेग शास्त्र हमारे बताते हैं। ये जब हम वेग रोकते हैं आंसू के, खुशी के, तो वे उतना काम नहीं करते, पर हाँ मल मूत्र का वेग रोकना बहुत ज्यादा काम करता है। उसके अलावा हमारे जो शरीर में और वेग जो उठते हैं ना, जैसे उत्साह के, दुख के, ये जो वेग होते हैं इनको जब हम रोकते हैं ना मित्रों, ये हमारे मस्तिष्क पर प्रभाव डालते हैं। आप इस बात को समझेंगे तो मस्तिष्क पर जब ये प्रभाव डालते हैं हमारे जो ये वेग होते हैं तो ये हमारे मस्तिष्क को खींच के रख देते हैं और जो मलमूत्र के वेग रोकते हैं वो हमारे नीचे के हिस्से को प्रभावित करते हैं। तो ये जो वेग हम रोकते हैं ये वेग हमारे शरीर के लिए बहुत दूषण बनते हैं, इसीलिए कभी भी वेगों को रोकना नहीं चाहिए। इस पर मैं अलग से वीडियो दूंगी ताकि आप वेगों को ना रोकें, आपको समझना पड़ेगा, समझेंगे तो स्पष्ट हो जाएगा, क्योंकि समझना बहुत जरूरी होता है। तो ये आप जान लीजिए, हम स्वास्थ्य नियम प्लेलिस्ट में वेगों को ना रोकने वाला वीडियो देंगे, तब आप उसमें देख सकते हैं। अच्छा, उसके बाद मित्रों दूसरा बड़ा कारण होता है दही का सेवन। मित्रों कुछ लोगों को दही बहुत पसंद होता है, छाछ अलग चीज है, छाछ एकदम पतली हो जाती है, उसमें मक्खन निकाल दिया जाता है तो छाछ बनती है। जो दही होता है ना मित्रों, दही खाना है ये बहुत ज्यादा नुकसान करता है जिनको कफ के रोग हैं, क्योंकि दही हमारे स्रोतों को अवरोधित कर देता है, जो हमारे स्रोतों को खुलने नहीं देता, जो हमारे पूरे बॉडी में नुकसान करता है। अच्छा, उसके बाद ठंडा भोजन, ठंडा भोजन, बासी भोजन आप कह सकते हैं। जब आप ठंडा भोजन खाते हैं, जैसे कोल्ड ड्रिंक है, सॉफ्ट ड्रिंक है, जो आप ठंडी करके खाते हैं, आइसक्रीम है, ये सब हमारे शरीर को नुकसान करते हैं, हमारे कफ को बढ़ाते हैं। और वैसे ही मित्रों आपको बासी भोजन जो है ना वो जल्दी पचता नहीं, उसमें विकार आ जाते हैं, तो नहीं करना चाहिए, तो ये आपको बचना होगा। उसके अलावा जो सूखी ठंडी हवा है, जैसे AC चला रखा है आपने, पंखे की हवा जो तेज चलती है, ये सब हमारी नाक को खुला नहीं रहने देते हैं, नाक में अवरोध पैदा कर देते हैं, जिससे हमारे सामने समस्याएं खड़ी हो जाती हैं। उसके बाद जैसा कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ, सांस मुंह से चलना एक बहुत बड़ा कारण है, और उसके साथ ही कुछ एलर्जी होना, एलर्जी गंध से, एलर्जी किसी धुएं से, धूल से, किसी पदार्थ से, क्योंकि पदार्थों से जब एलर्जी होती है ना तो बहुत खतरनाक होती है। और मित्रों इसी कफ के रोगों के कारण जो एलर्जी हो जाती है, जैसे नाक के छेद बंद हो जाना, नाक बंद हो जाना, और जिसमें गंध नहीं आती है तो हमें पता ही नहीं चलता। और वैसे किसी को गेहूँ चावल ना जाने किस किस चीज़ से एलर्जी हो जाती है, तो ये सब समस्याएं इसी कारण, ये उसका ये कारण बन जाते हैं। उसके साथ ही एक बहुत सबसे बड़ा जो कारण है मित्रों, रोग प्रतिकारक क्षमता का कमजोर होना। जी हाँ, रोग प्रतिकारक क्षमता जब कमजोर होती है तो XYZ कोई भी रोग घेर लेता है। और मित्रों ये जो हमारे शरीर में आती है रोग प्रतिकारक क्षमता, ये हमारे शारीरिक बल और हमारे खान पान रहन सहन से ही बढ़ सकती है, और इसका कोई और तरीका हो ही नहीं सकता। अब मित्रों एलर्जी जब होती है ना तो एनर्जी अपने आप भाग जाती है, और यदि आपकी नाक से स्मेल नहीं आती तो भी आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे, करेंगे तो आपको समाधान मिल जाएगा। अब हम आपको बताते हैं कि आपको ऐसी स्थिति में क्या खाना चाहिए। मित्रों सबसे पहले आपको जो खाना है, तीखी जो चीज़ें हैं ना वो आपके कफ को दूर करती है। अब आप ऐसा ना कर लें कि आप सारा तीखा ही तीखा खाते रहें, अब हमें तो तीखा खाने को बताया गया, नहीं ऐसा नहीं करना है, उसमें कुछ लिमिटेशंस होते हैं, हम आपको लिमिटेशंस बताएंगे। मित्रों आपको बता दूं, कफ के जो रोग होते हैं ना उसमें बहुत बड़ा कारण होता है आपका नमक, मीठा और खट्टा। ये जो 3 रस हैं ये कफ को वृद्धि के कारण होते हैं। अब वही कफ को शमन करने के जो कारक होते हैं, जो रस होते हैं, वो है तीखा, कड़वा और कसैला। तो आप तीखे को खाली उसमें ना शामिल करें, कड़वे और कसैलों को भी आपको शामिल करना है। ये तीनों ही रस जो हैं ये हमारे कफ को शांत करते हैं। लेकिन
पित्त बढ़ा है, वात बढ़ा उसके साथ, क्योंकि आपने जो दवाइयां सेवन कर ली उसके साथ जो विकृतियां आ गई हैं वो आपको और चीजें अलग कर देती हैं। तो मित्रों इस पूरी सिस्टम को यदि आपको समझना है ना, तो हमारी एक प्लेलिस्ट हमने दी है जान लो। इस वीडियो में आपको डिस्क्रिप्शन में हम जान लो का लिंक भी दे देंगे, और ना दूं तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगी। जान लो और जांच विभाग 2 प्लेलिस्ट हमारी ऐसी जिसमें हमने अपनी आपके पूरे बॉडी के आपके कफ पित्त वात कैसे डिसबैलेंस होते हैं और उसमें कैसे विकार आ जाते हैं वो हमने आपको पूरा विस्तार से बताया। यदि आप उसको समझना चाहते हो, कई बार लोग समझना चाहते हैं, तो हम आपको वो भी जानकारी दे चुके हैं, पहले हम वीडियो बना चुके हैं, तो आप उसको देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से स्पष्ट हो जाएगा। अब क्या करना है मित्रों कि जो आपका जो कफ को समाधान करना है उसके लिए आपको जो नुकसान करने वाले जो रस मैंने आपको बता दिए, तो आपको क्या करना है, सफ़ेद चीज़ों से बचना है, क्योंकि सफ़ेद जो जहर होता है बहुत खतरनाक होता है। सफ़ेद चीज़ें जैसे आलू है, कंद से भी आपको बचना है, क्योंकि ज़मीन के अंदर होती है, बहुत भारी चीज़ें होती हैं, तो ये आपके लिए हानिकारक हो सकती हैं। तो आपको कंदों से शकरकंद है, आलू है, ऐसी चीज़ों को खाने से बचना है। पर इनका विकृत रूप है जो आप तल भून के खाते हैं वो विकृत रूप है। तो यदि आप उबाल के खाते हैं तो वो गर्मा गर्म उबाल के आप आलू खाइए, आपको अच्छा फायदे करेगा। पर हाँ, यदि आप वही तेल में तल के, घी में तल के खाते हैं तो आपको कफ बढ़ा देगा, तो ये समस्या हो जाती है। अच्छा, उसके अलावा मित्रों दही है, मक्खन है, बेसन है और मक्का है, ये चीज़ें आपको नुकसान करेंगी, ठंडी चीज़ें आपको नुकसान करेंगी। और मीठा, खट्टा, नमकीन, जैसा कि मैंने बता चुकी, ये सब चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। और मित्रों सफ़ेद चीज़ों में चावल भी शामिल हो जाता है। बस आप ब्राउन राइस खा सकते हैं। आप ब्राउन राइस जो है वो बहुत अच्छा है आपके लिए, वो आप खाएंगे, पर हाँ बहुत अच्छा मतलब लिमिट में उसको भी, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा खा लिया, पर आपके लिए अच्छा है। सबसे अच्छा है जौ। जौ जो है तो है मित्रों वो आपके कफ को सुखाने में बहुत अच्छी हेल्प करता है। आप खाली जौ की रोटी खाइए, आपको बहुत गुणकारी करेगी। और वहीं गुड़ और चना, गुड़ और चना बच्चों को खिलाया जाता था बचपन में, पहले हमारे यहाँ गुड़ चना, लैया, मुरमुरा जो बोलते हैं, जो चावल फुला के बनता, मकई का लावा, यानी कि जैसे आप पॉपकॉर्न बोलते हैं, ये सब चीज़ें जो वो कफ सुखाने का काम करती हैं, ये आप खाएंगे, ये आपके लिए बहुत अच्छी होती हैं। और मित्रों ये वजन घटाने में भी सहायता देती हैं और ये शरीर को सुखाने में भी सहायता देती है, तो आप इन चीज़ों का सेवन करेंगे। उसके अलावा मित्रों आपको जो लेनी है, आप मूंग की दाल सेवन कर सकते हैं, और साथ ही आप जौ की रोटी, जैसा कि मैंने पहले बता दिया, और साथ ही सामान्य आप जो डाइट है, हमारे प्लेलिस्ट स्वास्थ्य नियम हमने जो वीडियोस दिए हैं उसमें हमने खानपान रहन सहन कैसा होना चाहिए वो बताया है। आप उसका पालन करेंगे तो उसमें आपको अपना खानपान पता चल जाएगा, तो और वो जानकारी आप साथ में यूज कर सकते हैं। अब मित्रों मैं आपको बता दूं कि आपको और क्या क्या करना है। मित्रों जैसा कि हमने पहले ही आपको बोला, आपकी नाक से सांस नहीं चलती है, और इस वीडियो में मैं आपको नाक में तेल लगा के नहीं बता रही हूँ, क्योंकि आपको मैंने ये पूरा पहले कई वीडियोस में बताया, तो आपने देखा ही है। लेकिन आपको, और ऐसे नाक में खाली तेल लगाने से आपका काम नहीं चलेगा, इसलिए मैं आपको लगा के नहीं दिखा रही हूँ, नहीं तो मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ, मोस्टली वीडियो में मैं दिखाती हूँ, इसमें इसलिए नहीं दिखा रही हूँ। अब आपको क्या करना है, स्वास्थ्य नियम के पालन में आगे नाक में तेल डालना ही है। कैसे डालना है, दिन में कम से कम 2 से 3 बार आप तेल डालिए नाक में, जिससे आप चिंता मत करिए, फेफड़े में नहीं जाएगा, वो आपके पेट में ही जाएगा। और सबसे आगे का काम जो आपको करना है, इससे आपको धीरे धीरे नाक के छेद खुलने में सहायता मिलेगी, और आप उसको करेंगे तो आपको समाधान भी मिलेगा। और जैसे पानी आप जब कम पीते हैं तो इससे कब्ज हो जाती है, और कब्ज होती है तो पेट साफ नहीं होता है, जिससे भी आपके तीनों दोष विकृत हो जाते हैं, कफ वात विकृत हो जाते हैं। तो ये बात कफ आपका जो विकृत हुआ उसका कारण है, तो ये आप बचेंगे तो आप काम कर पाएंगे। उसके अलावा मित्रों आसनों के प्रयोग में आपको कौन कौन से आसन करने हैं, आप भुजंग आसन कर सकते हैं, आप सूर्य नमस्कार कर सकते हैं। सूर्य नमस्कार आप कितने करें ये आपकी शारीरिक क्षमता पर निर्भर करता है, क्योंकि आपको आलस तोड़ना है। उसके साथ ही आप शीर्षासन है, सर्वांगासन है, हलासन, मत्स्यासन। मत्स्यासन जो है ना वो पूरा शरीर ऐसे हो जाता है, लेट के करना होता है। मैं आसनों की प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएंगे, आसन के डिस्क्रिप्शन में आपको आसन प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां आप सारे आसन विस्तार से देख सकते हैं, ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपको कौन सा आसन करना है। अच्छा, उसके अलावा मित्रों एक अस्थमा के पेशेंट को हमने एक प्रयोग करवाया, बच्चा था 8-10 साल का बच्चा था, वो अस्थमा से परेशान था, वो कफ की प्रॉब्लम से परेशान था। हमने उसके माँ को कहा कि आप हमारे स्वास्थ्य नियम का पालन करिए। इसको वो प्राणायाम करने में इंटरेस्ट नहीं ले रहा था, तो हमने उसको बोला आप खेल खेलना शुरू करो। कौन सा खेल खेलना है, तो स्वास्थ्य नियम का पालन वो करने को तैयार हो गया, नाक में तेल वगैरह डालने को, पानी वानी पीने को। तो हमने उसको इतना कहा कि वो तो उसको करना ही पड़ेगा, मैं कुछ तो करना पड़ेगा ना बेटा। तो जो आलस में बैठा रहता था, हमने उसको कहा कि आप गेम खेलना शुरू करो। उसने गेम खेलना शुरू किया, वो टेनिस खेलता है। जी हाँ, टेनिस खेलता है। अब मित्रों टेनिस आप समझते हैं कितना भागदौड़ होती है उसमें। तो जब उसने टेनिस खेलना शुरू किया तो उसको कम से कम 2 से 3 दिन लगे थे
कि भाई उसको एक राहत दिखने लगी, तो उसको खेलने में इंटरेस्ट आने लगा, धीरे धीरे उसका इंटरेस्ट बढ़ता चला गया और मित्रों आज वो एक अच्छा प्लेयर भी बन चुका। नाम नहीं लेना चाहूँगी क्योंकि कई बार बच्चे अपना नाम नहीं बताना चाहते, हमें ऐसा प्रॉब्लम थे बताने के लिए चक्कर में, तो मैंने नाम नहीं बताया उसका। तो उसके बाद आज वो बहुत अच्छा प्लेयर है और अस्थमा के रोग से एकदम मुक्त है। तो ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि, और कोई भी आप गेम खेलें, रनिंग में थोड़ी सी समस्या होती है, पर आप नॉर्मल कोई भी गेम खेलते हैं रनिंग आप फास्ट ना करें, धीमे धीमे गति बढ़ाएंगे चलेगा, पर नाक में तेल डाल के गति बढ़ाइए तो आपको समस्या नहीं आएगी। अब हम आपको कुछ होम रेमेडीज बताते हैं, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आपको कौन कौन सी मुद्रा करनी है और कौन कौन से कलर लगाने हैं और एक्यूप्रेशर कहाँ करना है, हम आपको लास्ट में बताएंगे। तो चलिए अब आपको मैं कुछ और बता दूं जो आपको होम रेमेडीज के रूप में आप बनानी है। गर्म पानी में अदरक को उबाल लीजिए, उसमें आप पुदीना, तुलसी और ये जो क्या कहते हैं इसको, थोड़ा सा पुदीना का रस, हाँ, और थोड़ी सी आप काली मिर्च भी मिला सकते हैं। ये आप इसको गर्म कर लीजिए, इसका काढ़ा जैसा बना लीजिए और इसको गुनगुना रह जाए उसमें आप शहद डाल के पी सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे मित्रों, ये प्रयोग आप 3 दिन से ज़्यादा ना करें, क्योंकि 3 दिन से ज़्यादा इसलिए ना करें, गुनगुने पानी में शहद है, ये आपके कफ को निकालने का काम करेगा, लेकिन यदि आपने ज़्यादा ले लिया तो आपको वीकनेस भी दे जाएगा। और अदरक, तुलसी और ये जो चीज़ें काली मिर्च जो हमने बताई सब के सब गर्म होते हैं, इसलिए आप इसका प्रयोग ज़्यादा दिन नहीं कर सकते, 3 दिन से अधिक ना करें। और 3 दिन में यदि गर्मी बढ़ जाती है तो वहीं इसको स्टॉप कर दें। स्वास्थ्य नियम आपको पूरा पालन करना है। आगे हम और भी आपको बताएंगे प्राणायाम क्या क्या है, वो आपको थोड़ा और विस्तार से बता देंगे। उसके बाद मित्रों आपको क्या करना है कि आपको स्टीम लेनी है। स्टीम कैसे लेनी है? स्टीम में भी आप अदरक ले सकते हैं, पुदीना ले सकते हैं और साथ ही हमने आपको बताया ना, तुलसी या पिपरमिंट या अमृत धारा की 2 बूंदें। विक्स बिल्कुल प्रयोग ना करें मित्रों। विक्स का जो प्रयोग है आपके शरीर के लिए बहुत हानिकारक होता है। आपको लगता है इससे नाक खुल जाती है, ये हो जाता है, पर इसकी आदत जब पड़ जाती है ना मित्रों, ये बहुत खतरनाक होती है और कुछ लोग तो विक्स खाने लग जाते हैं और ये आपके शरीर के लिए, आपके बॉडी के लिए बिल्कुल भी उचित नहीं है। क्योंकि मैंने अपने छोटे से बच्चे पे देखा था, मेरा बच्चा जब छोटा था उसको जब जुकाम होता था मैं उसको विक्स लगाई, जहाँ उसको विक्स लगा देती उसको फोड़ियाँ हो जाती थी, मतलब विक्स इतनी साइड इफेक्ट दे जाती थी, उसको घमौरियाँ हो जाती थी। इसलिए मैं विक्स के पक्ष में नहीं हूँ। मैंने 1-2 बच्चों पर और भी प्रयोग किया, तो बच्चे की चमड़ी पर जो नुकसान करता है वो बड़ों की चमड़ी पर कुछ तो नुकसान करेगा ही, इसलिए मैं विक्स का पक्ष कभी नहीं लेती हूँ। तो आप विक्स का प्रयोग ना करें। यदि आपको प्रयोग करना है तो आप अजवाइन, प्याज के रस में अजवाइन मिला लीजिए, उसको पूरे शरीर पे मल लेंगे, इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। ये आपके कफ को भी निकालेगा और साथ ही आपके सर्दी को भी आराम देगा। गले से लेकर आप लगा लीजिए, अच्छा लगेगा। उसके साथ आप गुनगुना करके अरंडी का तेल या देसी गाय का घी हो वो भी आप छाती पे, पीठ पे, गले पे, माथे पे लगा सकते हैं। हाथों पैरों पे लगाइए, इससे आपके बॉडी में ठंडक नहीं आएगी। हाथों पैरों पे लगाने से, हाथों में और पैरों पे जब मालिश कर देते हैं ना, जिसको भी ये समस्या है तो उसको काफ़ी गर्माहट आ जाती है। फिर आप मोजे पहन के सो जाइए, दस्ताने पहन के, मोजे पहन के आप सो सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। और आप तेज पंखा वगैरह बिल्कुल नहीं चलाएंगे, ये आपके लिए हानिकारक है। आपको एसी, कूलर ये सब आपके लिए हानिकारक है। तो आप पंखे के साइड में, यदि गर्मी है तो और सर्दी है तो आप पंखा ना चलाएं और आप एसी, कूलर आपको बिल्कुल काम का नहीं है। अब लेकिन हमें गर्मी लगती है, स्वास्थ्य नियम का पालन करेंगे, गर्मी लगना अपने आप बंद हो जाएगा, क्योंकि आपके बॉडी में जो एनर्जी नहीं है वो आपके ऊपर से आपको गर्मी लगती है, महसूस हो रहा है, पर अंदर से आपको जो गर्मी होती है ना, आपकी चमड़ी देखोगे आप एकदम ठंडी पड़ी है और आपको अंदर से गर्मी, क्योंकि आपने अंदर सब गर्म बना रखा है। इसलिए हमने कहा पानी लेवल में पियोगे, नाक में तेल डालोगे, अपने आप गर्मी शांत हो जाएगी, क्योंकि आपके शरीर में घर्षण नहीं होगा। ये घर्षण की गर्मी है मित्रों, जो आपको गर्मी बढ़ा रही है। अच्छा, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है 1 चम्मच शहद ले लीजिए, काली मिर्च ले लीजिए और उसमें सफ़ेद मिर्च भी आप मिला सकते हैं। 2-2 चुटकी सफ़ेद मिर्च, काली मिर्च, इसका शहद के साथ आप चाट सकते हैं। मित्रों एक बहुत अच्छा प्रयोग मैं अक्सर बताती हूँ, नींबू शहद। जितने साल का बच्चा है ये नींबू शहद कोई भी प्रयोग कर सकता है, इससे ना गर्मी बढ़ेगी ना ठंडक बढ़ेगी, पर एक कफ को निकाल लेगा। ये बहुत अच्छा प्रयोग, मोटापे को भी खत्म करता है ये। अब इसको लेना कैसे, सादा पानी में भी ले सकते हैं, पर हाँ जिनको कफ है वो पानी में नहीं लेंगे, वो ऐसे ही लेंगे। कैसे लेना है आपको, 1 बूंद नींबू का रस लीजिए, सॉरी गलती हो गई बोलने में, जितनी उम्र का बच्चा है, जितनी उम्र के आप हैं, उतनी बूंद नींबू का रस और उसमें आधा चम्मच, 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। उसमें दुगना शहद हो जाना चाहिए कम से कम। अब बच्चा छोटा है तो उसमें आधी चम्मच शहद ले लीजिए, 1 बूंद नींबू का रस मिला दीजिए, क्योंकि छोटे बच्चों को खट्टा ऐसा लगता है ना, तो मुंह बड़ा प्यारा बनाते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और वैसे ही 18 साल की उम्र में आपकी हाइट पूरी मान ली जाती है, पूरी हो जाती है, ऐसा माना जाता है 18 से 20 साल की उम्र में। तो मित्रों 20 बूंद हाईएस्ट नींबू का रस, उसमें उससे दुगना शहद, यानी कि जब मैंने इसको बनाया तो मैंने देखा 1 भाग नींबू का शहद और 1 भाग नींबू का रस और 2 भाग शहद बन जाता है। यानी कि आप आधी चम्मच नींबू का रस लें तो उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और ये करीब 5 से 7 ml आपको एक बार में पीना है, हार्डली 10 ml, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। और ऐसे दिन में आप 3 बार, जो बड़े हैं वो ले सकते हैं और
और बच्चों को आप उम्र के अनुसार उनका हर बार डोज अलग अलग बनाएं, एक बना के ना रख लें, उससे आपको समाधान नहीं मिलेगा। तो बच्चों को अलग अलग बार बार बनाएं, और जो बड़ों के लिए लेना है तो आप बना के रख सकते हैं। एक नींबू निचोड़ा, उसमें दुगना शहद मिला दिया और 5-5, 7-7 ml ये आप दिन में 3 बार पी लीजिए। इसमें बस कांच के ट्रांसपेरेंट बर्तन में बना के रखिए, ये आप पीजिए, ये आपको काफी अच्छा आराम देगा। और मित्रों, कफ निकालने के लिए एक बहुत ही सटीक प्रयोग है, मैंने इसको बहुत से लोगों पर आजमाया है, लेकिन इसमें हिम्मत चाहिए, आपका हौसला चाहिए, और सबसे बड़ी बात, इस प्रयोग को करने के लिए आपकी सहन शक्ति मजबूत होनी चाहिए, यदि क्योंकि ये ऑपरेशन का दर्द आपको जीते जागते दे जाएगा। करना क्या इस प्रयोग में आपको मैं बता दूं, इस प्रयोग में आपको करना इतना ही है कि एक रीठा ले लीजिए, एक रीठा, और उसमें थोड़ा सा काली मिर्च, 2 काली मिर्च का चूर्ण मिलाइए, और इसको करीब 15 ml पानी में आपको पकाना है, और बहुत ही धीमी गैस पे पकाना है। ध्यान रखिए कितना मैं लिया मैंने, एक रीठा जो बालों को धोने में काम आता है ना, रीठा, आप पंसारी की दुकान पे जाएंगे, रीठा आपको दे देंगे, उसमें 2 काली मिर्च का चूर्ण कूट के मिला दीजिए, पीसना नहीं है, दोनों को कूट दीजिए, उसको करीब 1 घंटा भिगा दीजिए। उसके बाद उसको हल्का सा एकदम धीमी आंच पे उसको काढ़ा बना दीजिए, और ये काढ़ा आपको नाक में 5-5 बूंद डालना है, और ये डालने से वाले दिन आप व्रत कर लीजिएगा, नहीं तो आपको मुंह में जो स्वाद आएंगे बड़ा खतरनाक आएंगे। आप जो तीखा खाया होगा तो समस्या हो जाएगी आपको। सुबह से आप जो भोजन करेंगे ना, भोजन एकदम हल्का लीजिए, उसमें नमक मिर्च मत डालिए, एकदम हल्का सादा। आपको मैं बताऊं तो आप ये मान लीजिए कि आपको एकदम माइल्ड भोजन लेना है, ताकि आपके जो निकलेगा ना वो आपको नुकसान ना दे। और ऐसी स्थिति में, क्योंकि जब आप नाक में डालेंगे ना, ये आपको वॉमिट देगा, और इसकी वॉमिट जब होती है ना, आपके शरीर में यहाँ जो भी कफ होगा, छाती में जो भी कफ होगा, वो सब निकल जाएगा। और ये कफ निकालने का बहुत ही सरल तरीका है, लेकिन इसमें पीड़ा बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि खींच खींच के कफ निकल जाता है, और जिसमें सहन शक्ति नहीं होती वो इस प्रयोग को नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कहा ना ऑपरेशन की पीड़ा जैसी किसी को हो जाती है। हाँ, जिसमें शक्ति है वो कर सकते हैं, मैंने भी इसको डाला है, पर मुझे कफ नहीं था तो मुझे ज़्यादा कुछ समस्या नहीं हुई, पर जिनको कफ होता है उनको पूरा खिंच जाता है, और उस दिन आपको ऐसा लगेगा कि जब एक कफ निकल जाएगा, क्योंकि मैंने जिनको करवाया वो बताते हैं, दीदी 1-1, 1.5 इतना भर के कफ निकलता है। तो ये स्थिति से बनती है, निकलता ही है, कोई इसको रोक नहीं पाता है। और अब आपको क्या करना है मित्रों, कि ऐसी स्थिति जब बनती है ना, तो कफ निकल जाएगा, और उसके बाद आपको लगेगा पूरी नाक चौकअप है, मैं कुछ क्या करूं। आप उस समय मुंह से सांस ले सकते हैं, कोई समस्या नहीं, क्योंकि उस समय आपकी आपातकाल है, आप मुंह से सांस लीजिए, और धीरे से नाक में तेल वगैरह डाल लीजिए कफ निकल जाने के बाद। और उसके बाद आप थोड़ा आराम करिए, रात को आप शायद सो ना पाएं, ये ऐसी स्थिति बन जाएगी, सो नहीं पाए, टेंशन मत लीजिए, आप थोड़ा बस ध्यान करिए, भले मुंह से सांस चले पर बस ध्यान करते रहिए, कोई बात नहीं है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपकी नाक खुल जाएगी, पर नाक खुलने में हो सकता है 12 से 24 घंटे भी लग जाए, और उसके बाद जब आपकी नाक खुलेगा आपको लगेगा कि आपका पूरा बॉडी हल्का हो गया है। और ये आप प्रयोग हफ्ते में 1 बार कर लीजिए, 2 से 3 बार कर लीजिए, आपका पूरा कफ निकल जाएगा, और ये आपके कफ को शांत करने का सबसे बेटर वे है, और बिना किसी और दवा के, बिना किसी और साइड इफेक्ट के। अब मित्रों, जब आपकी नाक ही बंद आपको खड़ी लग रही है, यानी कि आपको लग रहा है ज़्यादा नहीं है, तो आप क्या करिए, नमक वाला पानी, गुनगुना पानी कर लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक मिला लीजिए, यानी 1 चम्मच भर पानी आपको चाहिए, चम्मच भर पानी में आप चुटकी भर नमक मिलाइए, इस पानी को आप नाक में डालिए। छोटे बच्चों को जब नाक बंद हो जाती है, छोटे बच्चों को आप प्रयोग करेंगे बहुत अच्छा रहेगा, तो और उसके जो बूंदे नाक में डालिए, उसको छींके आएंगी, पूरा जो नाक में कचरा कफ वगैरह निकला है, सब फंसा वो सब निकल जाएगा। बड़ा सरल तरीका है मित्रों, आपको तैयार रहना पड़ेगा कि हाँ अभी बच्चा छींकेगा और वो निकल जाएगा। और क्योंकि मेरे बच्चे के साथ किसी ने करके दिया था, मुझे बड़ा अच्छा लगा, मैंने बहुत से बच्चों को करवाया। बड़ा सरल तरीका है मित्रों बच्चों का कफ निकालने का, आप करिए पता चलेगा। तो ये मैंने आपको कफ निकालने का भी प्रयोग बता दिया। उसके बाद मित्रों, जब खांसी आती है तो आपको खांसी दबानी नहीं है, उस खांसी को आपको निकाल देना। आप गर्मा गर्म सूप पीजिए, गर्मा गर्म दाल का पानी पीजिए। सूप में आपको क्या डालना है, आप काली मिर्च डाल सकते हैं, आप अदरक लहसुन ये आप डाल सकते हैं, पर ध्यान रखना है कि आपकी बॉडी में गर्मी नहीं बढ़ी है वो साथ में, क्योंकि कई बार साइड इफेक्ट से जो समस्या आती है ना वो बहुत ज़्यादा होती है। पर स्वास्थ्य नियम का पालन करेंगे, मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ, कई बार आप स्वास्थ्य नियम और ये सब भूल जाते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन के वीडियो तो आपको समझ में नहीं आते हैं, वो भी देख रहे हैं, उसका भी पालन कर रहे हैं। हमें ये किया समाधान नहीं मिला, मित्रों डिस्क्रिप्शन जरूर देखना है, स्वास्थ्य नियम वहीं मिलेंगे आपको, मैं आपको पूरा भी जानकारी दूंगी ताकि आपको समझ में आ जाए। अच्छा, अब क्या करना है मित्रों आगे, क्योंकि मैंने आपको एक घरेलू प्रयोग बताया, एक बहुत सही प्रयोग है। लोग कहते हैं कफ दूध से बढ़ता है, जी हाँ, दूध से कफ बढ़ता है, लेकिन यदि आप हल्दी वाला दूध लेते हैं, हल्दी वाला दूध आपको कैसे तैयार करना है, दूध उबालिए, 1 गिलास में आधा चम्मच हल्दी डाल दीजिए, क्योंकि आप कफ के रोगी आप आधा चम्मच हल्दी ले सकते हैं, आधा चम्मच हल्दी डाल दीजिए, पर गर्मी बढ़ी तो चुटकी भर लें, ज़्यादा ना लें, और उसमें आप गर्मा गर्म दूध डाल लीजिए, और इस दूध को ऐसे ही ठंडा होने दीजिए।
ऐसे ही ठंडा होने दीजिए। अब जब आपने आधा चम्मच इसमें हल्दी डालिए, कफ ज़्यादा है, आपको कफ की समस्या है, तो आप इसमें पीने लायक गुनगुना रह जाए उस समय आप इसमें शहद मिलाकर आप इसको पी सकते हैं। हम आपको बता दें, हम गर्म पानी के साथ, गर्म दूध के साथ शहद वर्जित बताते हैं, ये आयुर्वेद इसको वर्जित करता है कि इसमें विषैले पदार्थ होते हैं शहद में। लेकिन अभी आप कफ के रोगी हैं तो 3 से 4 दिन आप एक गर्मा गर्म में, गर्म बहुत गर्म नहीं, गुनगुने में ये प्रयोग कर सकते हैं, शहद ले सकते हैं। मैं बार बार सावधानी बता रही हूँ ताकि आप गलती ना करें। 4 दिन से ज्यादा इसका प्रयोग बिल्कुल ना करें। 3 दिन होते हैं, 4 दिन मैक्सिमम, 5वां दिन आप इसका प्रयोग ना करें। ये आपके शरीर में वीकनेस दे सकता है, इसलिए हम आपको ये बात ऐसे बता रहे हैं। वीडियो बीच में कट हो गया था इसलिए मैं आपको उसको कंटिन्यू कर रही हूँ। अब आपको हमने सारी चीजें बता दी हैं, आपको होम रेमेडीज में क्या क्या करना है। अब मैं आपको बता दूं आपको मुद्राएं कौन कौन सी लगानी है, प्राणायाम कौन कौन से करने हैं। मुद्राओं के लिए मैं आपको कैमरा थोड़ा नीचे ले लूँ क्योंकि मैं अकेले घर में होती हूँ अक्सर वीडियो बनाने के समय, इसलिए मुझे सारे काम खुद ही करने पड़ते हैं। तो चलिए आप करना क्या है, आपको मुद्राएं कौन कौन सी लगानी है। मित्रों, मुद्रा मैंने सबसे पहले आपको बताई है लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा मैंने आपको कैसे बताई है, मैं कई बार आपको लिंग मुद्रा बताई है, ये मुद्रा की प्लेलिस्ट में आपको विस्तार से मिल जाएगा। करना क्या है, लेफ्ट उंगली नीचे रहे और ये पूरी उंगलियां फंसा दीजिए, ठीक है। और इस तरीके से आप लगाइए, ये लेफ्ट हैंड का अंगूठा यानी कि बाएं हाथ का अंगूठा खड़ा हुआ है और इस तरह से आप रखिए। ये आपके शरीर में गर्मी बढ़ाएगा और इतनी गर्मी बढ़ा देता है कि आपके कफ को पिघलाने में बहुत अच्छा काम करती है। यदि आप इस मुद्रा को 1-2 घंटा दिन में कर लेते हैं तो आपके बॉडी में इतनी हीट आ जाएगी कि आप बोलेंगे कि कफ पिघल रहा है मेरा, आपको महसूस होगा। उसके अलावा मित्रों, दूसरी मुद्रा है सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा आपको कैसे करनी होती है, जो आपकी उंगलियां है ना, रिंग फिंगर आपको अंगूठे के मूल में लगानी है और आप ऐसे हाथ रख लीजिए और ऐसा प्राणायाम करेंगे। आप सारे प्राणायाम ऐसे बैठ के कर सकते हैं, कोई भी प्राणायाम आप कर सकते हैं। आपको विशेष जो प्राणायाम करने हैं, अनुलोम विलोम करना है, भ्रामरी, उद्गीत, उज्जाई और कपालभाति भी आपको करना है। पर पीठ सीधी ना हो तो कपालभाति ना करें। डिस्क्रिप्शन में सामान्य संपूर्ण प्राणायाम प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सारे प्राणायाम पर वीडियो मिलेंगे। पहली प्लेलिस्ट आपको दवा मुक्ति की मिलेगी जिसमें हमने विभिन्न रोगों पर वीडियो दिए। दूसरी प्लेलिस्ट आपको स्वास्थ्य नियम मिलेगी, उसके बाद आपको संपूर्ण प्राणायाम मिलेगी। तो उसमें हमने बताया सारे प्राणायाम आपको कैसे करने हैं, वो आपको तरीका समझना होगा, सीखना होगा। आप करेंगे तो 100% आप अपने कफ को पूरी तरह से, अपनी बॉडी को, अपनी छाती को क्लियर कर पाएंगे, कोई समस्या नहीं आएगी और आपका ब्रेन भी ठीक से साफ हो जाएगा और आपको अस्थमा, साइनस, जो भी समस्याएं हैं सब में आपको छुटकारा मिलेगा। अब ये हमने आपको बता दिया। उसके बाद मित्रों एक सूर्य भेदी प्राणायाम होता है जो आप कर सकते हैं। सूर्य भेदी प्राणायाम आपको जो करना है ना, वो कैसे करना है। सूर्य भेदी प्राणायाम करने में, वैसे प्राणायाम में वो भी बताया, आपको लेफ्ट नोस्ट्रिल बंद करना है और राइट से सांस लेना है और राइट को बंद करके लेफ्ट से छोड़ना है, ठीक है। और वापस राइट से सांस लेना है, लेफ्ट से छोड़ना है। यानी कि इसमें आपको राइट से सांस लेकर लेफ्ट से ही छोड़ना है और आपको लेफ्ट करवट ही सोना है। आप जब सोएंगे ना, ये आसन मेरा छोटा है, जब सोएंगे तो लेफ्ट साइड आपकी नीचे रहे, ऐसे ही आप सोएंगे जिससे आपके कफ को रिलीज होने में आपकी सहायता मिले और आपका पेट भी सही रहे और आपको भूख कम लगती है, क्योंकि जब कफ बढ़ता है तो भूख कम लगती है ऐसे लोगों को, तो उसमें भी आपको आराम मिल जाएगा। जब आप लेफ्ट करवट सोएंगे तो आपको भूख भी खुल जाएगी। अच्छा, अब मैं आपको कुछ कलर थेरेपी बता दूं, एक्यूप्रेशर का पॉइंट भी बता दूं ताकि आप वो भी प्रयोग कर सकें। एक्यूप्रेशर पॉइंट मैं आपको बता दूं कहाँ होते हैं। मित्रों, फेफड़े जो है ना हमारे यहाँ होते हैं, ये जो हिस्सा होता है हमारे फेफड़ों का होता है। तो आपको क्या करना है, ये जो हिस्सा है ना, ये दोनों हाथ में पॉइंट होते हैं, आप ऐसे दबाएंगे। एक दिन इस हाथ को दबाइए, दूसरे दिन दूसरे हाथ को दबाइए। ये भोजन के आप 2-3 घंटे बाद दबाइए, खाली पेट आप कभी भी दबा सकते हैं, क्योंकि भाई किसी किसी को अनइजीनेस होती है, वॉमिटिंग होती है, इसलिए हम बताते हैं कि आप ऐसे करिए, भोजन के 3 घंटे बाद करिए कम से कम। तो ये आप दबाएंगे ऐसे ऐसे, ठीक है। ये आप जब पॉइंट दबाएंगे, आपको ऐसे नहीं दबाते बन रहा है, आप किसी चीज का सहारा ले सकते हैं, जैसे आप पेन पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं। पेन पेंसिल, ये देखो पेंसिल है, आप ऐसे ऐसे दबा सकते हैं। ये आपको जरूरी नहीं कोई साधन ही लें और इससे भी आपको काफी जल्दी आराम हो जाएगा। ये जब आप ऐसे दबाएंगे आपको बहुत पेन होने वाला है, तो इसको आप करिए। उसके अलावा मित्रों, आपके पास मेरे पास एक बोतल है, इसको मैं अक्सर ऐसे ही प्रयोग करती हूँ पॉइंट दबाने में, तो आप ऐसी कोई चीज ले सकते हैं जिसमें आप इसको प्रयोग कर रहे हैं। और कुछ नहीं है तो अंगूठा ही से कर लीजिए और ऐसे करना, आपको ऐसे रख के करना है, एक्यूप्रेशर ऐसे दबाना है, ऐसे ऐसे पॉइंट दबाने हैं, तो आपको काफी जल्दी आराम देंगे। और उसके अलावा मित्रों एक पॉइंट यहाँ भी होता है, जो ये हिस्सा है ना हमारा उभरा हुआ, यहाँ भी एक्यूप्रेशर आप करेंगे ना ऐसे, यहाँ भी आपको पीड़ा जैसा महसूस होगा, तो यहाँ आप दबाएंगे, ये आपको काफी अच्छा आराम देगा। और मित्रों, हार्ट का पॉइंट जो होता है ना हमारे यहाँ होता है, हमारे फेफड़े जाम है ना, तो हमारा हार्ट जो ठीक से पंपिंग नहीं कर पा रहा ना, तो फेफड़े के पॉइंट दबाए, साथ में ये हार्ट का पॉइंट भी हमने दबा दिया, तो ये भी काफी आपको आराम देता है। और ये हार्ट का पॉइंट जो खाली लेफ्ट हैंड में होता है, राइट में नहीं होता है, तो आप यहाँ दबाएंगे, ये आपको काफी अच्छा आराम देगा। आप चाहें तो पेन से ऐसे ऐसे दबा सकते हैं, ये आपको काफ़ी अच्छा आराम देने वाला है। और जैसे नाक आपकी चौकअप है, नाक में आपके प्रॉब्लम हो रहा है, तो नाक के लिए आपको यहाँ पॉइंट दबाना है। ये जो हिस्सा है ना, ये अंगूठा जो होता है ना, अंगूठे के बीच में यहाँ पे बीचों बीच मान लो आप, यहाँ नाक का पॉइंट होता है, तो आपकी नाक खुल जाएगी।
और उसके अलावा मित्रों नाक पे आपके जो पॉइंट होता है, कुछ पॉइंट हम आपको नाक पे ही बता देते हैं कि नाक पे कहाँ पॉइंट होते हैं आपके एक्यूप्रेशर के लिए, कि आप जो दबाएंगे यहाँ दबाइए, ये जो बीच में है ना, बीच में बीचों बीच यहाँ दबाइए, ये आपको काफ़ी आराम देगा। उसके अलावा यहाँ दबाइए ये जगह पे, और अंगूठे से दबाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने उंगली से दबाया, पर आप अंगूठे से दबाएंगे तो अंगूठे से वो सूर्य का प्रेशर भी मिलता है ना, तो अब ज़्यादा काम करता है। तो ये ऐसे दबाएंगे, ये पूरी नाक के साइड में है ना, आप ऐसे उंगली को फंसा लीजिए, ऐसे ऐसे करके आप दबा सकते हैं, ऐसे पूरे नाक के साइड में। उसके अलावा मित्रों माथे में यदि आपको सर में दर्द है, ये सब है, तो आप बालों में तेल की चंपी करेंगे ना, बालों में तेल की चंपी ठीक से करिए जिसमें आपके बॉडी में गर्मी आ जाए। इस बालों में तेल डालते डालते हुए शरीर में गर्मी आ जाती है, यदि वो आप करते हैं तो इससे आपके सर में जो साइनस है, माइग्रेन है, जो सर में जितनी भी समस्या है ना, उस सब का समाधान मिल जाता है, उन सब में आपको बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो ये हमने आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट बता दिए हैं। और अब हम आपको कलर थेरेपी भी बताने, कलर थेरेपी में आपको क्या क्या करना है मित्रों। कलर थेरेपी में आपको सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको 2 कलर 3 कलर यूज करने हैं, क्योंकि आपको कफ का ही समाधान हम बता रहे हैं कि आपकी छाती जाम है, आपके सर में कफ जाम है, और आपके सर में जो भारीपन है, आपको ध्यान क्या देना है, आपको ब्राउन कलर आपको यूज करना है। कहाँ पे? अपने फोरहेड के लिए। ये आपका जो फोरहेड का पॉइंट है ना, ब्राउन कलर में इसलिए बता रही हूँ मित्रों, ये थोड़ा शांत होता है, थोड़ा एग्रेसिव भी होता है, शांत भी होता है। तो ऐसे आप यहाँ ब्राउन कलर लगाइए। हमने अक्सर यहाँ पे आपको काला कलर बताया, पर हाँ शरीर यदि गर्म है तो आप काला कलर लगा सकते हैं, यदि गर्म नहीं है तो आप ये कलर लगा सकते हैं, ब्राउन कलर, ठीक है। उसके बाद मित्रों आपको क्या करना है, यदि आपके नाक चौकअप है तो आप एक पॉइंट यहाँ ये भी लगा सकते हैं, यहाँ भी एक ब्राउन कलर ऐसे घुमा सकते हैं। ये बीच में मैंने आपको लगा के दिखा रही हूँ इस तरीके से, ठीक है। लेकिन आपके फेफड़े में कफ जाम है तो आपको क्या करना है, आपको ऑरेंज कलर लेना है या आपको पीला कलर लेना है। मैं ऑरेंज कलर इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि पीला जो है ना वो हाईएस्ट गर्म होता है। आप हल्दी का भी प्रयोग कर सकते हैं, कलर आप कोई भी ले लीजिए, मार्कर हो कोई भी हो चलेगा। पर यदि आप देसी नॉर्मल नेचुरल कलर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। पीले कलर की जगह आप हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हल्दी को भी लगा सकते हैं। कैसे करना है मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ कि आपको कितना सा पॉइंट लगाना है। आपको ऑरेंज कलर से मैं लगा के दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपको कैसे करना है। ये ऑरेंज कलर है, बहुत लाइट हो गया है मेरा ऑरेंज कलर, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये रखा है, क्योंकि लॉकडाउन में मैंने इसको प्रयोग ही नहीं किया। तो ये जो है, ये देखिए, ये आपके फेफड़े के पॉइंट्स हैं दोनों। तो इस तरह एक दिन इस हाथ में लगा लिया, दूसरे दिन इस हाथ में लगा के आप इसको लगा के सो भी सकते। कभी भी आप लगा के सो जाएंगे, दिक्कत नहीं आएगी आपको इसको। तो आप इसको लगा के सो जाइए, ये आपके फेफड़ों को गर्मी देगा। जैसा कि हमने आपको पॉइंट दबाना भी बताया, ऐसे ऐसे पॉइंट दबाएंगे और ये करेंगे, इससे आपको काफ़ी जल्दी आराम मिलेगा। पर हाँ, ये सारी चीज़ें आपकी सहायता देती हैं। आप खाली सोचेगा हम इसी को करके ठीक हो जाएंगे, नॉट पॉसिबल। तो आप सारी चीज़ें फॉलो करेंगे कि आपको सालों की समस्या, तो आपको समाधान भी चाहिए वैसा, तो आपको समाधान पूरा मिलेगा। तो मित्रों ये वीडियो हमने आपकी समस्या पर दिया है, आपको समझ में आया होगा, और आशा करती हूँ मैं आपसे कि आपने सारे निर्देश ध्यान से सुने हैं। अब आप इसको फॉलो करेंगे और अपनी कफ की समस्या को जड़ से समाधान करेंगे। मित्रों आपने बहुत कुछ कर लिया है, सालों से आप परेशान हैं और आप समाधान नहीं ले पा रहे हैं, अस्थमा से, साइनस से, इन सब चीज़ों से, और जो भी समस्या आपकी थी आप करके देखिए, आपको 100% सॉल्यूशन मिलेगा। वीडियो कैसा लगा विषय बताइएगा। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर का लिंक भी है, जिसको आप फॉलो करके जहां हम फॉलो कर सकते हैं। और दूसरी बात, हमारा नंबर भी है, नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमसे अपॉइंटमेंट वगैरह भी ले सकते हैं, क्योंकि हम समाधान आपको पूरा बताते हैं। पर बात इतनी सी, हमारा स्पेशल समय चाहिए तो स्पेशल फीस होती है, सीधी सी बात है। धन्यवाद। वंदे मातरम।